तो गाइस ऊपर एक कौवे का बच्चा है जो हमने 5-6 दिन पहले तुम्हें दिखाया था। तो गाइस आज हम इस पेड़ पे चढ़ के देखेंगे कि वो कितना बड़ा हुआ है। उससे पहले हम अपनी सेफ्टी के लिए एक डंडा रख लेते हैं और बिना किसी देर के चढ़ते हैं इस पेड़ पे। तो गाइस ये बच्चा उम्मीद से ज़्यादा बड़ा हो चुका है। ये देखो गाइस, उम्मीद से ज़्यादा बड़ा, ये बहुत ही जल्दी बढ़ रहा है भाई। रुको मैं टच करके देखता हूँ कैसा है। अरे चुप हो जा, क्या हो रहा है तेरे को? अबे लगता है गाइस ये सनी देओल का फैन है, यहाँ से निकलने में ही हमारी भलाई है।